विश्व के व भारतवर्ष के सब मित्रों को सादर नमन। अपनी नेक को, अपनी गर्दन को थोड़ा सा नीचे झुकाते हुए ये हमारा फूड पाइप, खाने की नली, सांस नली, ये हमारी पूरे शरीर की नर्वस सिस्टम जो है, नसें जो हैं, कोशिकाएं यहाँ से होकर हमारे ब्रेन में। गर्दन को थोड़ा नीचे झुकाइएगा और यहाँ पर एक्सरसाइज दीजिए इस प्रकार। अपनी शक्ति अनुसार, अपनी इच्छा अनुसार 2-3 मिनट का समय निकालकर अवश्य ही करने का प्रयास करें। हमारे 72,000 नस नाड़ियों के ऊपर प्रभाव पड़ता हुआ ब्रेन की कोशिकाएं, नर्व खुलते हुए बहुत ही लाभकारी एक्सरसाइज। मसाज, टेंशन, डिप्रेशन, सिर दर्द, माइग्रेन, सर्वाइकल के लिए, खांसी, नज़ला, जुकाम के लिए बहुत लाभकारी एक्सरसाइज आप कर रहे हैं। ब्रेन से संबंधित एक्सरसाइज। मेरा वीडियो सुनने के लिए धन्यवाद। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।